सत श्री अकाल जी। जी पंजाब हरियाणा हिमाचल देखे तमाम दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। मैं हां ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਨੁਬੀਰ ਕੌਰ ਤੇ ਬੁਲੇਟਿਨ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਅਹਿਮ ਖਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵਿਚਾਲੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੁੜ ਤੋਂ ਟਕਰਾਅ ਵਾਲੀ ਸਥਿਤੀ ਬਣਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ 32 ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਖਿਲਾਫ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ, ਮਜ਼ਦੂਰ, ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਆਉਣਗੇ ਅਤੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀਆਂ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨਗੇ। ਤਾਂ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਸਖਤ ਰਵੱਈਆ ਅਖਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਕਿਸਾਨ ਹੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਣ, ਨਿਯਮ ਤੋੜਨ ਵਾਲਿਆਂ ਖਿਲਾਫ ਸਖਤ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਵੇ। ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵਿਚਾਲੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੁੜ ਤੋਂ ਟਕਰਾਅ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ 32 ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਖਿਲਾਫ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਤਾਂ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਸਖਤ ਰਵੱਈਆ ਅਖਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੱਲੋਂ ਡੀਜੀਪੀ ਨੂੰ ਕੋਰੋਨਾ ਦੀਆਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਦੀ ਉਲੰਘਣਾ ਨਾਲ ਸਖਤੀ ਨਾਲ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀਕਐਂਡ ਲਾਕਡਾਊਨ ਸਖਤੀ ਨਾਲ ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਇਸ ਨਾਲ ਹੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਡੀਸੀ ਨੂੰ ਗੈਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਦੁਕਾਨਾਂ ਰੋਟੇਸ਼ਨ 'ਚ ਖੋਲ੍ਹੇ ਜਾਣ ਸੰਬੰਧੀ ਫੈਸਲੇ ਲੈਣ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਪਰ ਡੀਸੀ ਨੂੰ ਇਹ ਅਧਿਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਤੋਂ ਦੂਸਰੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿਚਾਲੇ ਆਵਾਜਾਈ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਵੀਕਐਂਡ ਲਾਕਡਾਊਨ ਦੌਰਾਨ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵਪਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਖੁਲਵਾਉਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਲੈਲਾ ਗਾਗਰਾ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਵੱਲੋਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਫੈਸਲਿਆਂ ਵਿਰੁੱਧ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਪਾਰੀ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਵਪਾਰੀ ਵਰਗ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਸਿੱਧੂਪੁਰ ਵੱਲੋਂ ਬਠਿੰਡਾ 'ਚ 7 ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਪਾਰੀਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੰਦਿਆਂ ਕਿਸਾਨ ਦੁਕਾਨਾਂ ਖੁਲਵਾਉਣਗੇ। ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜੋ 8 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਸਮੁੱਚੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸੂਬੇ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇਗੀਆਂ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ 3 ਮੈਂਬਰੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਜਾਂਚ ਟੀਮ ਦਾ ਗਠਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਸੀਨੀਅਰ IPS ਅਧਿਕਾਰੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਆਦੇਸ਼ਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਟੀਮ ਨੂੰ ਕੋਟਪੁਰਾ ਗੋਲੀਬਾਰੀ ਕਾਂਡ ਦੀ ਜਾਂਚ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹੀ ਆਧਾਰ ਤੇ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਨ ਲਈ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਨਵੀਂ ਗਠਿਤ SIT ਵਿੱਚ ADGP ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਬਿਊਰੋ LK ਯਾਦਵ, ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਰਾਕੇਸ਼ ਅਗਰਵਾਲ ਅਤੇ DIG ਫਰੀਦਕੋਟ ਰੇਂਜ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ। ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਭਾਗ ਵੱਲੋਂ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਆਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ SIT ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਪਾਲਣਾ ਨੂੰ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਏਗੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਜਾਂਚ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਅੰਦਰੂਨੀ ਜਾਂ ਬਾਹਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਦਖਲ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਸ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਸਪਸ਼ਟ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ SIT ਸਾਂਝੇ ਤੌਰ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰੇਗੀ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰ ਤਫਤੀਸ਼ ਦੀ ਸਾਰੀ ਕਾਰਵਾਈ ਅਤੇ ਅੰਤਿਮ ਰਿਪੋਰਟ ਤੇ ਆਪਣੇ ਦਸਤਖਤ ਕਰਨਗੇ। ਇਸ ਨਾਲ ਹੀ ਆਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ SIT ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗਵਾਹ ਜਾਂਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਵੱਲੋਂ ਸੂਚੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। SIT ਜਾਂਚ ਸੰਬੰਧੀ ਸੂਬੇ ਦੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਜਾਂ ਪੁਲਿਸ ਅਥਾਰਟੀ ਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ, ਸਿਰਫ ਸੰਬੰਧਿਤ ਮੈਜਿਸਟ੍ਰੇਟ ਨੂੰ ਹੀ ਰਿਪੋਰਟ ਕਰੇਗੀ। SIT ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂਚ ਦਾ ਕੋਈ ਹਿੱਸਾ ਲੀਕ ਨਾ ਕਰਨ ਅਤੇ ਜਾਂਚ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਹਿਲੂਆਂ ਬਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਨਾ ਕਰਨ ਸੰਬੰਧਿਤ ਵੀ ਹਦਾਇਤ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਨਿਤਿਕਾ ਮਹੇਸ਼ਵਰੀ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਵਿਧਾਇਕ ਫਤਿਹ ਜੰਗ ਬਾਜਵਾ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਸ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ MLA ਫਤਿਹ ਜੰਗ ਬਾਜਵਾ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣਦੇ ਆ ਕਿ ਆਖਿਰ ਕੀ ਸੱਚ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਟਕਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਹਰ ਕੋਈ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੱਲ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਸੱਦੀ ਗਈ ਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ 2017 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਦਾਅਵੇ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਉਹ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਗੁਪਤ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਬੇਬੁਨਿਆਦ ਗੱਲ ਹੈ, ਕੋਈ ਮੀਟਿੰਗ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਨਾ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ। ਪਰਸੋਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਕੁਲਦੀਪ ਵੈਦ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ MLA ਨੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਤੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਲੰਚ ਸੀ। ਉਸ ਲੰਚ 'ਤੇ ਕੈਬਨਿਟ ਮੀਟਿੰਗ 'ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਰੰਧਾਵਾ ਜੀ, ਚੰਨੀ ਜੀ ਔਰ ਪਾੜਾ, ਅਸੀਂ ਕੁਲਦੀਪ ਵੈਦ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਲੰਚ ਕੀਤਾ
और रूटीन दियां गल्लां होईयां ने, कोई इहो जी गल नहीं। ये स्टोरी क्यों फ्रेम कि फ्लेयर अप हुई है या किस तरीके की, इस बारे में बिल्कुल कोई पता नहीं। बरगाड़ी बेअदबी मामले नू लैके जिहड़े कोटकपुरा फायरिंग केस दे विच फैसला आया, उहदे नाल कांग्रेस जिहड़ी है ओह किते ना किते हलचल नज़र आ रही है, क्योंकि एक कैबिनेट दी मीटिंग दे विच सुनील जाखड़ जी ने भी इस्तीफा दिता, सुखजिंदर रंधावा जी ने भी इस्तीफा दिता। कि उस मामले नू लैके बहुत सारे विधायक जिहड़े ने ओह भावें अपनी राय मुख्यमंत्री नू दे चुके ने, पर ओह कह रहे ने कि इह मुद्दे नू सुलझाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। देखो, विदन पार्टी चीफ मिनिस्टर साहब नाल ये साडा पार्टी का हक है, असी अपने मुद्दे जरूर उठाने हैं। डेफिनेटली जिहड़े मुद्दियां दे सिर ते असी पंजाब दे विच अपनी सरकार बनाई है, असी किदां कह दईए मुद्दे ठीक नहीं है किदां नहीं, वो बड़े अहमियत रखते हैं और वह मुद्दियां दे विचों आपां बाहर निकलांगे। सीएम साहब ने मीटिंग विच भी इस गल दी यकीन दवाया सी भी असी जल्दी तो जल्दी जिहड़ी सिट बना के एक महीने दे विच इहदा फैसला लवांगे। सो वी आर वेटिंग फॉर चीफ मिनिस्टर साहब, जो क्या है साढ़े ही इज़ कैप्टन ऑफ द टीम, तो सानू उन्हां ते यकीन करना है और असी यकीन करते हैं भी सीएम साहब ने जे गल कही है तो जरूर करके देंगे। यह कहा जा रहा है कि सिर्फ पहला तो नवजोत सिंह सिद्धू ते प्रगट सिंह ही जिहड़े ने वह वार कर रहे थे पंजाब सीएम ते, पर हुण बहुत सारे एमएलए ते मंत्री जिहड़े ने वह कट्ठे हो गए ने ते नवजोत सिंह सिद्धू अप्रोच कर रहे ने कईआं नूं। नहीं, इहो जी कोई गल नहीं, मेरे इलम विच इहो जी कोई गल नहीं, ना किसी नूं अप्रोच करन दी गल है, ना कोई इहो जी कोई चक्कर हैगा। कैप्टन अमरिंदर सिंह इज द कैप्टन ऑफ द टीम और सानू विश्वास है उन्हां ते, जे 17 दी बेड़ी भी उन्हां पार लाई है ते असीं अगे भी ये यकीन रखते हैं भी आने वाली इलेक्शन 22 दे विच भी वो साडी बेड़ी नूं पार लाणगे, असीं पूरा यकीन करते उन्हां ते, इहो जी कोई गलबात नहीं। कैमरामैन धर्मवीर दे नाल लितिका महेश, ब्रीजी मीडिया, चंडीगढ़। गुप्त मीटिंग ते राजकुमार वेरका दा वी बयान सामने आया। राजकुमार वेरका ने कहा है कि मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह नू कोई चैलेंज नहीं कर सकता ते इस मामले दे विच हाईकमान छेती ही दखल देवेगी। नाल उन्होंने बेदबी अते गोलीकांड मामलों की जांच दे विच देरी होण लई बीजेपी अते अकाली दल नू जिम्मेवार भी दस्सिया। मैं तुहानू एक कहा कि परसनल कोई की बोलता की नहीं बोलता, लेकिन मैं तुहानू एक गल कहां, पहला शब्द यह है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह अनडिस्प्यूटेड लीडर है ते साडा मुख्यमंत्री आ। आ मैं तुहानू पंजाबी च दो लाइनां च गल कह रहा, उस दी चीफ मिनिस्टर हुंदे होया उहदी लीडरशिप नू किसी ने चैलेंज नहीं है। दूसरी मैं तुहानू स्पष्ट जी गल कहां बई, ये जिहड़े मनमुटाव आ ये दूर कि करन वास्ते ही ये सारियां कोशिशां हो सकदियां कि जिहड़े लोग कर रहे हैं गल वो कांग्रेस के भले वास्ते कर रहे हैं। 3 साल तो मैं तुहानू ये कहा बई अकाली बीजेपी वालिया ने CBI नू केस दई रख्या कि नहीं, 8 महीने पहले केस आया साढ़े कोल, 8 महीनों के जांच मुकम्मल करके हाई कोर्ट चलान देता, हाई कोर्ट ने जे उस कोई टिप्पा टिप्पणी की है या उस दोबारा जरूरत है तो मैं समझना कि यह कलैक्टल तो सांझी सारे की जिम्मेदारी है कि असी सारे इस चिंता च हाँ भी जड़े भी बरगाड़ी कांड के बैबल कलां कांड के दोषी है उन्होंने सजावं मिलन, वो वास्ते मैं समझना कि मिल बैठ के अगर कोई सलाह मशवरा किया भी गया जिदी कि मैनू जानकारी नहीं, अगर किया भी गया तो मैं समझना कि कांग्रेस के खिलाफ गल नहीं है। लेकिन वो तो दूसरे पास सुंदर शाम अरोड़ा ने बेअदबी मामले के दोषियों को सजा देने की गल भी आखी है। असीं तां इत्थे लोगों की सेवा च लगे हुए हैं, ये सरकार कर रही है, मानयोग मुख्यमंत्री जी ये कर रहे हैं, जिन्होंने बेअदबी की उन्होंने सज़ा जरूर मिलेगी। मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने सूबा वासियों नूं कोरोना नूं लैके सावधानी वरतन की अपील की है। मुख्यमंत्री कैप्टन ने कहा है कि कोरोना के लगातार वध रहे आंकड़े ते मौतां दा कारण लोगों की लापरवाही है। नाल उन्होंने पंजाब विच लगियां सख्तियां नूं लैके कहा है कि सख्तियां लोगों की सुरक्षा लई लगाई गई ने। ਹੁਣ ਸਾਡੇ 3 ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੈਵਲ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਲੈਵਲ 1 ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਲੈਵਲ 2 ਔਰ ਲੈਵਲ 3। ਲੈਵਲ 1 ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੇ ਉਹ ਤਾਂ ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਵਾਈ ਦੇ ਦੇਣਗੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਲੈਵਲ 2 ਜਦੋਂ ਕੁਛ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜਾ ਕੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਦੇ ਕਦੇ ਲੈਵਲ 2 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਫਿਰ ਲੈਵਲ 3 ਜਿੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿਰੇ ਚੜ੍ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਿਮਾਰੀ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਈ ਮੌਤਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਂ ਨਾ ਸਮਝੋ ਕਿ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਮੋਟੀ ਬਿਮਾਰੀ ਉਹ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗੀ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਭਿਆਨਕ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ
और हाले आप सिरे नहीं शिखर नहीं पहुँचे जो डॉक्टर दसते ने कि 15 मई के गेट आप शिखर पहुँचा उस तो बाद फिर नीचे नू आओ फिर सितंबर च 9वें महीने जाके फिर चढ़ सकती है। 9,980 बंदे अपने पंजाब दे विच मौत हुई है। कल 154 सी लेकिन पूरी शुरू मार्च तो लेके अज तक 9,980 ये साढ़े पंजाबी ने साढ़े वीर ने साड़ी भैन ने और ये इस करके हुई है क्योंकि आप अनगहली करते हैं कदम चकने पेंगे जेड़े थोनू पसंद ना होन किसी नू लेकिन असी कर रहे हैं पंजाब वास्ते थोड़े वास्ते थोड़े परिवारों वास्ते थोड़े बच्चों वास्ते और ताही मैं आस करदा कि चाहे दुकान नू बंद करना पवे चाहे कोई होर चीज़ पंजाब सरकार दसे वो तुसी अमल करो उससे ताकि आपां इस पंजाब नू अपने पंजाब नू आपां सुरक्षित रख सकीए। लोग साड़ी जिहड़ी मदद करने ने बाबा जी सतगुरु महाराज जी अपने राधा स्वामी वाले सतगुरु जी नामधारियां वाले इन्ने अहिजे महापुरश ने साढ़े बल्लां वाले बाबा जी सारे साड़ी मदद कर रहे हैं इस काम च। लोग बाहरले विदेशों तो भेज रहे हैं ओबरॉय जी ने दुबई दे विचों SP ओबरॉय जी वो सानू ऑक्सीजन भेजन दी सानू मैंने चिट्ठी लिखी है। पीटर विरदी जी ने UK दे विच उन्होंने मैंने कहा मैं ऑक्सीजन के सिलेंडर वगैरह कॉन्सनट्रेटर भेज रहे हैं और इसे तरीके नाल मैं बेनती करदा जिथे भी साढ़े पंजाबी ये गल मेरी सुनते हो तुसी जो भेज सकते हो अपने पंजाब वास्ते भेजो अपने पंजाब नू सुधारना है ठीक करना है और अपने बच्चों नू बचाना है इत्थे और अपने सूबे नू बचाना है। लुधियाना जिला प्रशासन ने वड्डा फैसला लिया हुण सोमवार तो शुक्रवार तक लुधियाना दे विच जिहड़ा कर्फ्यू है वह जारी रहेगा। 17 घंटे हुण कर्फ्यू दे विच लोकां नू रहना पएगा। वध रहे कोरोना दे कारण प्रशासन ने यह फैसला लिया है। मोहाली प्रशासन ने भी नवीं गाइडलाइंस जारी कर दी ने। 10 मई तो ऑड इवन फार्मूले नाल शहर दे विच दुकाना खुलन गया। शॉपिंग मॉल अते जरूरी दुकाना ही खुलन गया। इस दे नाल तुहानू दस दईए कि दुकाना बंद करवाउण दा विरोध भी किया जा रहा सी। अमृतसर प्रशासन ने वड्डा फैसला लैंदिया ऐलान किया है कि एक दिन विच 50% दुकाना ही खुलनगिया। अज हुई मीटिंग तो बाद यह फैसला लिया गया है। जानकारी मुताबिक शाम नूं प्रशासन ने लिखती आर्डर भी जारी कर दिता है और मेरी तो यह अपील आ दुकानदारों नूं कि जो भी डिसीजन होंदा उहदे च असीं अजे तक यह डिसाइड किया कि 50% जिहड़ियां दुकानां है वो एक दिन खुलणगियां 50% डेस्क ते खुलणगियां वो लैफ्ट ते राइट दे हिसाब नाल करांगे। उहदे विच सिर्फ जिहड़ियां पैरिशेबल आइटम्स आ जिद्दां दुध हो गया सब्जी हो गई फ्रूट हो गए कैमिस्ट शॉप आ इहनां नूं जिहड़ा इहनां दे उत्ते रिस्ट्रिक्शन नहीं होएगी। इस तों इलावा जिन्नियां भी दुकानां ने चाहे वह असेंशियल आइटम्स दीआं होण चाहे नॉन असेंशियल होण ਉਹ 50% ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੀ ਖੁੱਲਣਗੀਆਂ। ਬਠਿੰਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰਾਇਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਦੁਕਾਨਾਂ ਖੋਲਣ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਸਵੇਰੇ 10 ਵਜੇ ਤੋਂ ਦੁਪਹਿਰ 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਦੁਕਾਨਾਂ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹੇ ਜਾਣ ਦੀ ਆਗਿਆ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਵਪਾਰੀ ਵਰਗ ਵੱਲੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਜ਼ੀ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਰਿਐਲਿਟੀ ਚੈੱਕ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਬਠਿੰਡਾ ਦੇ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਤਰਫੋਂ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਅੱਜ ਬਾਜ਼ਾਰ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਅੱਜ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਸਮੇਂ ਜਿਹੜਾ ਰੱਖਿਆ ਸਵੇਰੇ 10 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦੁਪਹਿਰ 2 ਵਜੇ ਤੱਕ। ਇਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਬਠਿੰਡਾ ਦੇ ਸਪੋਰਟਸ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੋਜ਼ਾਨੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਦੇ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਕੰਮਕਾਜ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਮਾਨ ਦੀ ਖਰੀਦਦਾਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰੰਤੂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਤਰਫੋਂ ਜਿਹੜੇ ਗਾਈਡਲਾਈਨਸ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ COVID-19 ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਾਲਣਾ ਵੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਦਿਨ ਪ੍ਰਤੀ ਜਿਹੜੇ ਦੇ ਆਂਕੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਮੌਤ ਦੇ ਆਂਕੜੇ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ COVID-19 ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਜਿਹੜੇ ਮਾਮਲੇ ਵੀ ਉਹ ਦਿਨ ਪ੍ਰਤੀ ਦਿਨ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ। ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਤਰਫੋਂ ਬਠਿੰਡਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਵਪਾਰੀਆਂ ਦੁਕਾਨ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਬਠਿੰਡਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਣ। ਫਿਲਹਾਲ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸੋਮਵਾਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਤੱਕ ਸਵੇਰੇ 10 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦੁਪਹਿਰ 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਦੁਕਾਨਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹਣਗੀਆਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੋਕਡਾਊਨ ਲੱਗ ਜਾਵੇਗਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਦੁੱਧ ਵਾਲੇ ਆਪਾਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਕਰਿਆਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਂ ਹੈਗਾ ਸਵੇਰੇ 6 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਵੇਰੇ 10 ਵਜੇ ਤੱਕ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦਾ ਨਿਰਧਾਰਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਫਿਲਹਾਲ ਅੱਜ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਹੈਗਾ ਟ੍ਰਾਇਲ ਲਿੱਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੁਣ ਸਮਝਦਾਰੀ ਦਿਖਾਉਣੀ ਪਵੇਗੀ ਕਿ ਲੋਕ COVID-19 ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਨ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਹੀ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਤਾਂ ਹੀ ਜਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਕਰੋਨਾ ਮਹਾਮਾਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਬਚ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਇਸ ਟਾਈਮ 2 ਹਾਲੇ ਵੱਜਣੀ ਦੁਪਹਿਰ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈਗਾ।
जो लोग है चहल पहल सू देख मिल रही है तो फिलहाल जोड़े लोग है आपका समान खरीदन वास्ते बाजारों में निकले ने तो दुकानदार जोड़े है उन्होंने दुकाना खोल रखिया ने कुछ दुकानदार ने असी गलबात भी की दुकानदार सानू कुछ इस फैसले तो काफ़ी हद तक सहमति उन्होंने दिखाई परंतु कुछ दुकानदार का कहना है कि यह टाइम है काफ़ी थोड़ा है सवेरे 10 बजे लेकर दोपहर 2 बजे तक जो कि 4 घंटे का समय बनता जे इनू बधाया जाए पूरा दिन जोड़ा है दुकान खोली दी जाए ता ही जाकर उनका कामकाज चलेगा। बठिंडा तो गोविंद सैनी जी मीडिया। जिला कपूरथला के सुल्तानपुर लोधी में कोरोना के मरीज इन्ने वध गए ने कि इतों के 4 इलाकों माइक्रो कंटेनमेंट बनाना पिया ते पुलिस ने सख्ती करते हुए इन्हां इलाकों पूरी तरह नाल सील कर दिता है। इस तों इलावा सेहत विभाग वालों भी इत्थे प्रोटोकॉल नूं लागू कर दिता गया है। मला रोड़ा रस्ता कुछ हिस्से दे विच इको फैमिली दे 4 आ गए सी ते नाल लगवें घर दे विच भी एक केस पाया गया सी 5 केस हो गए तो एक केस होर है वो थोड़ा हटवा हैगा इस करके जदों 5 तों ज़्यादा केसिस या 5 आ जाते आ उदों उस एरिए दे विच बीमारी दे फैलन का खतरा बढ़ जाता तो सरकार दी हदायतां मुताबिक उन्हों माइक्रो कंटेनमेंट जोन घोषित किया जाना हुंदा है तो डीसी साहब के हुक्मां नाल असीं उन्हां नूं घोषित कर दिता गया जी। पंजाब दे लोकां लई राहत वाली खबर सामने आई है। हुण सोमवार तो वैक्सीनेशन का तीसरा गेड़ सरकारी हस्पतालां दे विच शुरू होवेगा। 1 लाख खुराकां छेती पहुंचन ते चलदियां दिल्ली दे मुख्यमंत्री पंजाब दे मुख्यमंत्री सोमवार तो सरकारी हस्पतालां विच 18 तों 45 उम्र वर्ग दे टीकाकरण लई कदम चुकन दे आदेश दित्ते ने। सिरम इंस्टीट्यूट वालों सूबे नूं इस हफ्ते दे अखीर तक 1 लाख खुराकां मिलन की संभावना है। मुख्यमंत्री ने कहा कि खुराकां मिलदे सार ही सूबा सरकार वालों फेज देन लई शनाखत की तरजीह ग्रुपां वास्ते टीकाकरण की शुरुआत हो जाएगी। सूबा सरकार ने 18 तों 45 साल उम्र वर्ग विच उसारी वर्कर्स अध्यापक सरकारी कर्मचारी अते वध जोखम वाले व्यक्तिगत लोग जिन्हां नूं सह बीमारियां हन नूं टीकाकरण लई तरजीह ग्रुप विच शामिल कीता है। सूबा सरकार ने तीसरे पड़ाव दे टीकाकरण दे लई सिरम इंस्टीट्यूट कोलों 30 लाख खुराकां लैण दा आर्डर कीता है अते भारत सरकार ने हुण इस महीने लई आर्डर तहत पंजाब नूं 3.5 लाख खुराकां अलाट कीतियां ने। उधर मुख्यमंत्री पंजाब ने मुख सकत्तर नूं निर्देश दिते ने कि सूबे दे विश्व बैंक कर्जे विचों कुछ हिस्से दी टैंकरां दे नाल 10,000 ऑक्सीजन कंटेनर अते ऑक्सीजन प्लांट ते वैक्सीन खरीदण लई वरतों करन उत्ते काम कीता जावे। पंजाब सरकार ने कोरोना महामारी की दूसरी लहर दौरान कोविड-19 टेस्ट संबंधी नवी एडवाइजरी जारी कर दी है। इस संबंधी जानकारी देंदिया सेहत मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू ने दसिया कि RT-PCR टेस्टिंग नूं ढुकवां बनाउण दे उपाय अते इसकी आसान पहुंच अते टेस्टिंग की उपलब्धता बारे दसिया गया है। उन्होंने दसिया कि इस समय लैब नूं असाधारण ढंग नाल वध रहे केसां दे भार अते स्टाफ दे कोविड-19 संक्रमित होण कारण टेस्टिंग दे मिथे टीचे पूरे करन विच चुनौतियां दा सामना करना पै रहा है। इस स्थिति के मद्देनजर यह बहुत जरूरी है कि RT-PCR टेस्टिंग नूं ढुकवां बनाया जाए अते इस दे नाल ही सारे नागरिकां लई टेस्ट की पहुंच अते उपलब्धता नूं यकीनी बनाया जाए। सिद्धू ने कहा कि टेस्ट की पहुंच अते उपलब्धता नूं बेहतर बनाउण दे उपाय लई भारत विच जून 2020 दौरान कोविड-19 टेस्टिंग लई रैपिड एंटीजन टेस्ट की सिफारिश की गई सी। हालांकि इन्हां टेस्टां की वरतों इस समय कंटेनमेंट जोनां अते सेहत संभाल केंद्रां तक ही सीमित है। कोविड ते कांग्रेसी सांसदां नाल सोनिया गांधी दे वल्लों मंथन कीता गया। सोनिया गांधी ने आल पार्टी मीटिंग विच सद्दे जाण दी मंग कीती है। सोनिया गांधी दा कहना है कि कोरोना ते समाहिक तौर ते कारवाई होवे जवाबदेही यकीनी बनाउण लई संसदी स्थाई कमेटियां दा गठन भी होवे। सोनिया गांधी ने कोरोना नूं लै के केंद्र सरकार ते भी निशाने साधे ने। कोरोना वायरस नूं लै के सरकार विरोधियां दे निशाने ते है। अकाली दल डेमोक्रेटिक दे आगू अते लहरा गागा तो विधायक परमिंदर सिंह ढींसा ने कहा है कि सरकार ने कोरोना नाल निपटण दी तैयारी संजीदगी नाल नहीं कीती। उन्होंने कहा कि सरकार नूं इह वी नहीं पता लग रहा कि करना की है, इसलिए वार वार हदायतां च बदलाव कीते जा रहे ने। नाल उन्होंने सवाल चुकया है कि कोरोना काल च ठेकियां नूं खोलण दी की लोड़ सी। इस तों इलावा उन्होंने मंग कीती है कि गरीब परिवारां नूं आर्थिक मदद वजों 6,000 रुपए दित्ते जाण ते कोरोना नाल निपटण लई पक्के पैरी प्रबंध कीते जाण। सरकार संजीदगी नाल तैयारी करदी, पैसे दी सही वरतों करदी, इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करदी,
या टैंपरेरी इंफ्रास्ट्रक्चर दे प्रबंध कर दी, क्योंकि यह जिहड़े ने आरजी तौर पर भी यह सारा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया जा सकता है, क्योंकि अज स्कूल बंद ने, कॉलेज बंद ने, होर दफ्तर बंद ने, बड़ी इंस्टीट्यूशनस बंद ने, उत्थे जिहड़ा है यह प्रबंध किए जा सकते सी। सो यह बहुत ही अज चिंता का विषय है। अकाली दल के बुलारे दलजीत चीमा ने कोरोना नाल नजिठण लई केंद्र वालों चुके जा रहे कदमों नूं नाकाफी दस्या। दलजीत चीमा ने यह भी कहा है कि सूबा ते केंद्र सरकारां वालों चुके कदम ते आक्सीजन की घाट दर्शाउंदा है कि दोवें सरकारां चंगी मैनेजमेंट नहीं कर सकिया, जिस कारण कोरोना मरीजां की गिनती लगातार वधदी जा रही है। जेल मंत्री सुखजिंदर रंधावा फरीदकोट की मॉडर्न जेल अंदर प्रबंधों का जायजा लैण लई पहुंचे। इस दौरान उन्होंने जेल अंदर बंद कैदियों नूं मिलण वालियां मेडिकल सहूलतों का जायजा लिया। उन्होंने दस्सिया कि कोरोना के वध रहे प्रकोप के चलदे उन्होंने वालों वख वख जेलों के विच जा के उत्थों के हालातों बारे जानकारी ली जा रही है। इस तों इलावा कैदियों नूं मिलण वाले खाने संबंधी भी जायजा लिया गया। रंधावा ने दस्सिया कि हाई कोर्ट के विच अर्जी दायर कर घट गंभीर दोषों वाले कैदियों नूं अदालत वालों पैरोल ते घर भेजन की मांग की जाएगी, जिस तरह पिछले साल अदालत वालों पैरोल दित्ती गई सन। कोरोना के इस भयानक काल दे विच लोग अपनी जेबां भरन पिछे लगे हुए ने। तस्वीरां लुधियाणा तो सामने आ रही ने, जिथे कुड़ी दे वल्लों अपनी माता तो गुरुग्राम तो लुधियाणा लियाउण लई एंबूलेंस वाले नूं 1,20,000 रुपए की अदायगी की। पीड़िता कुड़ी वालों सोशल मीडिया से एंबूलेंस वालों कट्टी पर्ची पाई गई, जिस तों बाद पुलिस ने एंबूलेंस चालक खिलाफ शिकायत दर्ज की। पीड़िता कुड़ी ने दस्सिया कि अपनी कोरोना पीड़ित मां नूं लुधियाणा लियाउण लई एंबूलेंस चालक ने 1,20,000 रुपए की मांग की। कुड़ी ने अगे दस्सिया कि ऑक्सीजन सिलेंडर भी उसका ही सी, बावजूद इसने इन्ना किराया लिया गया। मैंने इनको कॉल किया, इन्होंने बोला कि इनके पास एम्बुलेंस अवेलेबल है बट 50% ऑक्सीजन है इनके पास एंड दे विल चार्ज 1,40,000। देन आई टोल्ड देम कि ये बहुत ज्यादा चार्ज कर रहे हो आप, इतना तो फेयर बनता ही नहीं है गुड़गांव से लुधियाना का, और मेरे पास ऑक्सीजन सिलेंडर भी है 70 लीटर्स का। देन दे अग्रीड कि अच्छा ठीक है आपके पास सिलेंडर है तो आप 20,000 कम दे देना, बट स्टिल यू हैव टू पे लाइक 1,20,000, इससे ज्यादा हम कम नहीं कर सकते। हाँ मैं यहाँ, क्यों उस टाइम वो मान ही नहीं रहे थे और मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था, सिचुएशन बहुत क्रिटिकल थी, तो मैंने कहा ठीक है आई अग्रीड कि मैं पे कर दूंगी, आप बस जितनी जल्दी हो सकता है एम्बुलेंस ले। खबरों के इस खास बिट में फिलहाल इन्ना ही, तुसी बने रहो जी पंजाब हरियाणा हिमाचल के नाल।